नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शायन और आप देख रहे हैं थिंक टुडे यूट्यूब चैनल। आज हम देखेंगे हाउ टू मेक ए सीएनसी राइटिंग मशीन एट होम इजीली। तो चलिए शुरू करते हैं। ये बनाने के लिए सबसे पहले 2 डीवीडी राइटर्स चाहिए, जो कोई भी कंप्यूटर रिपेयरिंग शॉप या तो फिर इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट से बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। नंबर 2, हमको चाहिए कोई भी एक अर्डिनो। अगर आपको जानना है हाउ टू मेक अर्डिनो एट होम इजीली तो ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो को लिंक दिया हुआ है, आप जाके वीडियो देख सकते हो। नंबर 3, 2 L293D IC और IC की बेस। नंबर 4, एक डॉट टाइप भेरो बोर्ड। नंबर 5, एक 9 ग्राम का सर्वो मोटर, एक चार्जिंग सॉकेट, कुछ कनेक्टिंग वायर्स, कुछ वुडन स्टिक्स जो फ्रेम बनाने में हमारे काम आएगा, और उनको लगाने के लिए कुछ स्क्रू। सबसे पहले डीवीडी राइटर को खोल लेना है। डीवीडी राइटर को खोलने के लिए इसकी ऑपोजिट साइड में जितने भी स्क्रू दिया हुआ है सबको खोल लीजिए। अब मेटल फ्रेम से फाइबर फ्रेम को अलग कर लीजिए। मेटल फ्रेम हमारे कोई काम नहीं आएगा अभी। अब अंदर से ब्लैक बॉडी को अलग कर लीजिए। उनमें से सारे सर्किट्स को अलग कर दीजिए। अब इसकी ऑपोजिट साइड में जो ब्लैक ड्रॉयर है उसको निकाल लीजिए। अंदर आपको एक ऐसा मेटल का फ्रेम दिखेगा, उसको बाहर निकाल लीजिए, वही हमारे काम आएगा। अब इसमें जो स्टेपर मोटर लगा हुआ है छोटा वाला, उससे 4 कनेक्टिंग वायर्स को सोल्डरिंग कर लीजिए। दोनों आईसी की बेस को पीसीबी से सोल्डरिंग कर लीजिए। आप देख सकते हो मैं सोल्डरिंग कर चुका हूँ, लेकिन इतना बड़ा पीसीबी हमारे कोई काम का नहीं है, इसलिए इसको थोड़ा छोटा कर लेंगे। अब सर्किट डायग्राम देख के सारी कनेक्शंस कंप्लीट कर लीजिए। इसके लिए सर्किट डायग्राम आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं ग्राउंड और वीसीसी को कनेक्ट कर चुका हूँ। अब आर्डिनो से सारी इनपुट्स लेंगे। अगर इसमें थोड़ा मोटा वायर यूज करेंगे तो कनेक्ट करने में आसानी होगी। आईसी की सारी इनपुट वायर्स कनेक्ट हो चुका है। अब इस बेस के ऊपर इस फ्रेम को लगा लेंगे। अब बेस की साइड में ऐसे 4 पोल्स को स्क्रू देके टाइट कर लेंगे। अब ऊपर भी ऐसा 2 पोल्स को स्क्रू देके टाइट कर लेंगे। अब यहाँ पे हम कोई भी एक प्लेट को ग्लू देके लगा लेंगे, जिस पे हम पेपर लगा सकते हैं। अब इसके ऊपर दूसरा फ्रेम को भी टाइट कर लेंगे। अब आईसी की आउटपुट्स को छोटा छोटा जो स्टेपर मोटर है सर्किट डायग्राम देख के उनसे कनेक्ट कर लीजिए। अब एक बॉल पेन चाहिए। बॉल पेन की पीछे के हिस्से को रिफिल छोड़ के काट दीजिए। अब रिफिल के पीछे एक स्क्रू लगा लीजिए। सर्वो मोटर की ब्लेड से रिफिल को बिल्कुल ऐसे लगा लेना है। बिल्कुल टाइट नहीं करना है, लूज रखना है इसको। सर्वो मोटर में काम कंप्लीट हो चुका है। अब हम पेन की जो कटा वाला हिस्सा है इसको बिल्कुल ऐसे ग्लू देके लगा लेंगे। अब सर्वो मोटर को भी ग्लू देके लगा लीजिए। सर्वो मोटर की जो ब्राउन और रेड वायर है इनसे आईसी की ग्राउंड और वीसीसी को लगा लीजिए। ऑरेंज वाला ये जो डेटा पिन है इससे कोई भी एक मोटा वायर निकाल लेना है जो डायरेक्टली आर्डिनो में लगेगा। आप देख सकते हो सारी कनेक्शंस कंप्लीट हो चुका है। अब ये जो चार्जिंग सॉकेट है इसकी ग्राउंड और वीसीसी पिन को आईसी के ग्राउंड और वीसीसी में लगा लेना है। जो सारी इनपुट्स बाहर आया है सबको सर्किट डायग्राम देख के आर्डिनो की आउटपुट से कनेक्ट कर लीजिए। जैसे कि आप देख सकते हो मैं सारी इनपुट्स कनेक्ट कर चुका हूँ। अब बेस के ऊपर आईसी को लगा लेते हैं। मैं आईसी को लगा चुका हूँ। अब इस चार्जिंग सॉकेट से यूएसबी चार्जर को लगा लेंगे और आर्डिनो में प्रोग्राम अपलोड करेंगे। आर्डिनो में कैसे प्रोग्राम अपलोड करना है देखने के लिए ऊपर आई बटन में या तो फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप जाके वीडियो देख लीजिए। तो जैसे कि आप देख सकते हो एक वाइट पेपर को मैं लगा चुका हूँ। अब हम कोई भी एक प्रोग्राम अपलोड करके देखेंगे ये कैसे काम कर रहा है। तो जैसे ही मैं इससे कुछ रन करता हूँ एक काम करना शुरू कर दिया है। जैसे कि आप देख सकते हो ये इंडिया का मैप बहुत अच्छी तरह से बना दिया है। ये अभी भी बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है। तो हमारी चैनल का जो लोगो है ये बहुत अच्छी तरह से ड्रॉ कर लिया। तो चलिए इससे कुछ और भी रन करके देखते हैं कैसे काम कर रहा है। तो चलिए रन करते हैं।
इसने काम करना शुरू कर दिया है। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और बहुत शेयर कीजिए। अगर आपको इसके बारे में कुछ भी जानना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। अगर आपको भी इस टाइप का कोई भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कीजिए, मैं आपकी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।